إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وقال النبي صلى الله عليه وسلم تركت فيكم أمرين لن تزلوا ما تمسكتم بهما كتاب الله وسنتي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين يا رب العالمين. ایک صحیح روایت کے مطابق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم روایت میں آتا ہے کہ دن کا وقت تھا یا رات کا وقت اپنے گھر سے باہر نکلے اور جب آگے گئے تو ان کی ملاقات حضرت ابوبکر اور حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہما سے ہوئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں حضرات سے پوچھا ما اخرجکما فی البیوتکما تم دونوں کو کس چیز نے اس وقت تمہارے گھر سے نکالا؟ کیونکہ وہ دوپہر کا وقت ہو یا رات کا وقت عرب معاشرے میں اس وقت لوگ اپنے گھروں میں آرام کرتے ہیں کیونکہ دوپہر کی گرمی بھی شدید ہوتی ہے اور رات میں ویسے بھی اسلامی طرز زندگی کے مطابق عشاء کے بعد لوگ اپنے گھروں کے اندر قرار پا لیتے ہیں اور انتہائی ضرورت کے موقع پہ باہر نکلتے ہیں. دونوں حضرات نے جواب دیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں کھانے کو کچھ نہیں ہے، بھوک بہت شدید لگ رہی ہے، اس لیے گھر سے باہر آ گئے کہ شاید کوئی اللہ تعالیٰ بندوبست کر دے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا والذی نفسی بیدی، ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، جس چیز نے تم کو گھر سے نکالا اس چیز نے مجھے بھی گھر سے نکالا، یعنی وہ چیز بھوک ہے. اماں عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ جب بھی میرے سامنے کھانا لایا جاتا تو کھانا کھاتے کھاتے میں کھانا چھوڑ دیتی اور رونا شروع کر دیتی، کیونکہ میں نے نہیں دیکھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی ایک دن میں دو دفعہ روٹی اور گوشت کھایا. اور ایک اور روایت میں آتا ہے، ایک صحابی بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی سفید آٹا نہیں کھایا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان دونوں حضرات کو لے کر چلے اور ایک انصاری کے گھر کا دروازہ کھٹکھٹایا. انصاری کی بیوی نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے شوہر گھر پر نہیں ہے، وہ
घर के लिए पानी लेने गए हैं। आप घर के अंदर आइए, आप घर के अंदर आइए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर के अंदर तशरीफ ले गए, भूख की शिद्दत थी कि क्या करें। इतनी देर में वो अंसारी वापस आया और आके उसने कहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज मेरे घर में जो मेहमान हैं, इतने इज्जत वाले मेहमान आज दुनिया के किसी घर में नहीं होंगे। और उस घर में उस वक्त अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु, हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु मौजूद थे। वो जल्दी से एक बर्तन लेकर आया जिसके अंदर रुतब खजूर और दूसरी कस्म की कुछ खजूरें थीं और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश की। उसके बाद उससे अपनी छुरी उठाई और आगे बढ़ा के अपने किसी जानवर को जो उसके घर में खड़े थे ज़िबा करके अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कुछ खाना तैयार किया जाए। अल्लाह के नबी फरमाया, इया कबल फलू, देखो दूध देने वाले जानवर को मत काटना। और फिर उसने एक और बकरी ली, उस बकरी को ज़िबा किया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए गोश्त तैयार किया और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गोश्त खिलाया और अबू बकर उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु अन्हुमा को गोश्त खिलाया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब वो खाना खा लिया तो आपने फरमाया, वल्लज़ी नफ्सी बियदिहि, उस ज़ात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, लतुसअलुन्ना, तुमसे लाजमन सवाल किया जाएगा इस नेमत के बारे में जो तुमने खाई। तुम अपने घर से भूखे निकले थे और अल्लाह ताला ने तुम्हें पेट भर के अपने घर में भेज दिया। और ये जो रिस्क हम खाते हैं इसके बारे में हमसे सवाल किया जाएगा। मैंने आपके सामने पिछले खुतबे में सूरतुल आराफ की आयत नंबर 31 का अगला यानी दूसरा हिस्सा रखा था कि वकुलू वशरबू, खाओ और पियो, वला तुसरिफू, और देखो ज़ाया ना करो, इसराफ ना करो। ये जो इसराफ है इसका एक जाविया तो मैंने आपके सामने ये रखा था कि जो खाना हम खाते हैं, पहली बात तो ये कि अल्लाह के नबी की हदीस को हमेशा ध्यान में रखना चाहिए कि मा मला इब्न आदम वेआन शरम में बतनी ही, कि इंसान अपने पेट से बदतर बर्तन कोई नहीं भरता। और आपने आगे फरमाया कि जो चंद लुकमात होते हैं युकिम नस्ल बहु, उसकी कमर को सीधा करने के लिए काफी होते हैं। फाइनकान अला महाला, और अगर उससे बर्दाश्त नहीं हो रहा, उसको बहुत दिल चाह रहा है, खाना बड़ा खूबसूरत है, बड़ा रगबत वाला है, खुशबू वाला है, फसलूसूलत आम ही, तो एक तिहाई खाने के लिए पेट का हिस्सा रखो, फसलूसूल शराब ही, एक तिहाई पेट में पानी का हिस्सा रखो, फसलूसूल रफस ही, और एक हिस्सा खाली रखो। ये उस सूरत में अल्लाह के नबी फरमा रहे हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि अगर तुम्हारा खाने का बहुत दिल चाह रहा हो, शुक्र ये है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हदीस का फिक्र है उसके बारे में फुकहा बताते हैं कि ये वजूब के दर्जे की हदीस नहीं है कि ये वाजिब है हम पे कि एक तिहाई से ज्यादा ना खाएं, खा लिया तो गुनाह होगा, क्योंकि हमें और अहदीस मिलती हैं जहाँ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैर होकर खाना खाया, लेकिन वो सैर होना भी ऐसा नहीं था कि खाने के बाद हमारे मुंह से डिकारे निकलने लगे, बराबर वाले को बदबू आए, रात को हमें सीना जलने की दवाई खा के सोना पड़े, सुबह हमें कब्ज़ खोलने की दवाई खानी पड़े और हमारी फजर की नमाज सुस्ती में बिस्तर में ही निकल जाए, ये किसी सूरत जायज नहीं। आपने हदीस सुनी है ना कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि जब तो नमाज के लिए आओ तो प्याज और लहसुन खा के मत आना। क्यों? क्योंकि जो फरिश्ते तुम्हारे साथ आते हैं उनको इससे तकलीफ होती है। अब ये बताइए कि इंसान का दर्जा फरिश्ते से बढ़कर है कि नीचे है? अल्लाह ने सजदे का हुक्म किसको दिया था? किसको? फरिश्ते को कि आदम को करो, या आदम को फरिश्ते को करो? फरिश्ते को कि आदम को करो? वो आदमी जो आपके बराबर खड़ा है, जिसको जिसको आप नमाज में आपके मुंह से डिकार निकल रहे हैं, आपके मुंह से बदबू आ रही है, आप बगैर मिसवाक के टीक ब्रश करके मस्जिद में आ गए, आपके मुंह से सिगरेट की बू आ रही है, आपके मुंह से छालिया की बू आ रही है, आपके मुंह से गुटके की बू आ रही है, तो सोचें कि ये अल्लाह ताला को इतना नापसंद होगा। तो पहला जाविया तो ये है कि इंसान इतना खाए कि जिससे युकिम नस्ल बहु, उसकी कमर सीधी रह सके।
और फिर आज जो हम बीमारी हम देखते हैं, अल्लाह ताला रहम फरमाए। पहले तो मैंने तो अपने बचपन में कभी नहीं सुना कि उसको शुगर हो गई, उसको डायबिटीज हो गई, कभी नहीं सुनते थे। सुन लेते थे तो हैरान परेशान रह जाते थे, शुगर हो गई, डायबिटीज हो गई इसको, आप खाना क्यों नहीं खा रहे? मैं नहीं खा सकता। आपको शुगर है, शुगर में खाना नहीं खाते क्या? शुगर में मीठा नहीं खाती? हमारे लिए बड़ी अचंभे की बात थी। आज अल्लाह ताला रहम फरमाए, जिस तेजी से ये डायबिटीज शुगर की बीमारी बढ़ रही है, ये बड़ों में नहीं बच्चों में भी बढ़ रही है, उसकी वजह क्या है? उसकी वजह वो गंद है जो हम खाते और खिलाते हैं अपने बच्चों को, उनकी मोहब्बत पर। आओ बेटा चिप्स खिलाएं तुमको, आओ बेटा बोतल पिलाएं तुमको, आओ बेटा सॉफ्ट ड्रिंक पिलाएं तुमको। आपको पता है एक सॉफ्ट ड्रिंक जो पेप्सी आप पीते हैं 250 ml की, ऐसे बना, इसके अंदर 5 से लेकर 7 चमचे शुगर के, चीनी के डले होते हैं, उतनी मिठास है इसके अंदर। लेकिन हम गट गट पिए जाते हैं, भाई अपनी सेहत का ख्याल रखें, अपनी सेहत की फिक्र करें। इस्लाम के जो 5 अरकान हैं, उनमें से 3 अरकान का ताल्लुक आपकी सेहत से है। नमाज, आपने रुकू करना है, आपने सजदा करना है, आपने क्याम करना है, आपने सजदे के बाद उठना है। कैसे उठेंगे? ये बीमारी हमारे साथ चलेंगी। हज का मौका, मुशक्कत का की इबादत है। आज के दौर में जो मुशक्कत है हज की, वो गर्मी नहीं रही, वो भूख नहीं रही, वो सफर की तवालत नहीं रही जो हम बचपन में अपने बुजुर्गों को देखते थे पानी के जहाजों में जा रहे हैं। और जो आज भी वो रिवाज है कि लोग मिलकर जाते हैं, वो इसलिए मिलकर जाते हैं कि पानी के सफर में पता नहीं होता था कि साल बाद वापस आएंगे कि नहीं आएंगे। खतरनाक सफर है, लंबा सफर है। आज तो अल्हम्दुलिल्लाह 4 घंटे में आप भाई हिफाजत अल्लाह के हुक्म से पहुंच जाते हैं, सुबह निकलते शाम में मगरिब तक उमरा करके भी फारिग हो चुके होते हैं, आराम भी खोल चुके होते हैं। यहाँ आपके बच्चे ईद का 3रा दिन मना रहे होते हैं, आप 4थे दिन वापस आ चुके होते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। आज हज की मशक्कत है, वो चलना है, वो तवाफ का रश है, वो रमी के लिए अपने कैंप मीना से निकलकर कई किलोमीटर चलकर जाना है, फिर वापस आना है, क्योंकि रश है तो उन्होंने सिक्योरिटी के लिए ऐसा लंबा रास्ता बनाया हुआ है कि हुजूम अज़दहाम और कोई ऐसा एक्सीडेंट ना हो। आप रोजा ले लीजिए, अभी रमजान आने वाले हैं, सवालात आना शुरू हो जाएंगे, इंसुलिन ले सकते हैं, दवाई ले सकते हैं, ये खा सकते हैं, ये नहीं खा सकते। अरे भाई रमजान तो रोजे का महीना है, खाने और पीने का ना करने का महीना है। अल्लाह ताला रहम फरमाए, जितनी कमाई ये हलवाइयों की और ये जलेबी समोसे वालों की रमजान में होती, पूरे साल नहीं होती। ऐसा लगता है कि अगर हम रोजा नहीं पिएंगे तो रोजा नहीं खुल सकता, रोजा अल्लाह ना करे मकरूह हो जाएगा। अगर आप सेहत के एतबार से देखें तो जहर है, जहर सबसे पहली चीज जो आपके पेट में उतर रही, वो रंग है आर्टिफिशियल, वो मस्नूई जायका है केमिकल, शुगर है जो आपको नहीं लेनी चाहिए, लेकिन उसके बगैर रोजे का तसव्वुर नहीं। अल्लाह ताला रहम फरमाए, हर साल रोजा शॉर्ट होता है। भाई आप पानी से रोजा खोलें, खजूर से रोजा खोलें, उसके बाद घर का साफ सुथरा पका हुआ खाना खाएं, जब तक समोसे ना खा लें, वो गंदे पकौड़े ना खा लें जैसे मक्खियां तेल पसीना सब कुछ लगा है, उसके बगैर रोजा हजम नहीं होता, मगरिब की नमाज को जाया नहीं जाता। कई हजरात को तो मैंने सुना कि हम मगरिब की नमाज पढ़ने इसलिए नहीं जाते क्योंकि जब हम इफ्तारी करते हैं तो खाना साथ खा लेते हैं, उसके बाद खाना नहीं खाया जाता हमसे। अरे भाई खाना छोड़ दो, नमाज पढ़ने जाओ जिसके लिए रोजा रखा था। तो कहने की बात यह कि हमारे ईमान का ताल्लुक, हमारी रूहानी जिंदगी और एक दीनी जिंदगी का बड़ा गहरा ताल्लुक है हमारी सेहत से। तो नमाज ले लें, हज ले लें, रोजा ले लें, जो तीनों पिलर्स ऑफ इस्लाम है, ये अरकान इस्लाम है, इनका ताल्लुक हमारी सेहत से है। तो एक जाविया तो ये, और इसी तरह ये जो मैं आपको सामने रख दूं, जो आप जूस पीते हैं, जो आप समझते हैं कि भाई मेहमानों को हम जूस पिला रहे हैं, बड़ा अच्छा जूस है जो हम पी रहे हैं, जो हमारी ताकत बनेगी, तो ये जूस नहीं है, इसका जूस से कोई ताल्लुक नहीं है। हाँ ये रस है, लेकिन ये किसी फल का रस नहीं है, ये मस्नूई जायका, मस्नूई रंग, मस्नूई शुगर है, इसके अंदर कुछ नहीं है सिवाय धोखे के।
तो खुदारा इसको अवॉइड करें ताकि आप एक मजबूत मुसलमान बने। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस आपने फरमाया, अल मुमिन अल कवी खैर व अहब इलल्लाह मिन अल मुमिन अल दईफ। एक ताकतवर मुसलमान के अंदर ज्यादा खैर है, अल्लाह को ज्यादा पसंद है उस मुसलमान से, मोमिन से जो कमजोर है। और इब्न तैमिया रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि इस कवी का ताल्लुक सिर्फ ईमानी कुव्वत से नहीं है, इस कवी का ताल्लुक दिमागी कुव्वत से भी है, जिस्मानी कुव्वत से भी है, ईमानी कुव्वत से भी है, माली कुव्वत से भी है। क्योंकि जिस एतबार से मुसलमान ताकतवर होगा उस एतबार से मुसलमान माशरे में फायदा पहुंचाएगा लोगों को और अच्छे काम करेगा, अगर वो ईमान वाला होगा, अब वो मोमिन होगा। तो एक जाविया तो ये है कि अपनी खुराक का ख्याल रखें, उसकी मकदार का ख्याल रखें। अगर मुझे अल्लाह ना करे हाजमे का मसला है तो मुझे जल्दी खाना खाना चाहिए, मुझे हाजमे का मसला है तो मुझे हल्का खाना खाना चाहिए। मैं क्यों जरूरी है कि हर जगह जाके मैं खाना खाऊं? नहीं खाऊं, मैं घर से जाऊं, घर से खा के चला जाऊं, थोड़ा सा जाके चख लूं। भाई मुझे अपनी नमाज की फिक्र है, मुझे अपनी सेहत की फिक्र है, मुझे अपनी इबादत की फिक्र है, मुझे अपनी मकसद हयात की फिक्र होनी चाहिए। तो पहली बात तो यह कि इसराफ ये है कि इंसान जरूरत से ज्यादा खाए। दूसरी बात, इसराफ का ताल्लुक इस बात से है, बल्कि मैं आपके सामने बात भी रखूं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो अंदाजे ताम था, यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस अंदाज से खाना खाते थे वो तो हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते। वो अंदाज ही ये था कि इंसान कम खाना खाए। पहली बात तो मैंने आपके सामने रखी कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या कुलू बिसलासी असाबिइन, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तीन उंगलियों से खाना खाते थे, तीन उंगलियों से। अब यूं खाना खाइए, जरा आज का खाने में तजुर्बा करके देख लीजिए कि चार उंगलियों के बजाय चाहे वो रोटी हो चाहे वो चावल हो, तीन उंगली से खा के दिखाएं और करें, आज करें और देखें कि आप कितना खाना खाते हैं। आप पहले खाना आपका पेट भरता है या पहले थकते हैं? और फिर मैं आपके सामने यही मिंबर पे रखता हूं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस अंदाज से बैठकर खाना खाते थे, क्योंकि ये चीजें बताना और रखना जरूरी है। जो मुहद्दिसीन ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका से जो अंदाज अखस किए हैं, जो अल्फाज सहाबा के आते हैं कि राई तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या अकलू, इस तरीके से आप खाना खा रहे होते थे, वो मैं आपके सामने रखता हूं। पहला तरीका तो चले ये कि पहला तरीका तो ये है कि जिस तरह आप अत्तहियात में बैठते हैं, अब आप अत्तहियात में बैठे हुए और अब आप खाना यूं खा रहे हैं, आप आलती पालती मार के नहीं खा रहे कि आपके, आप कुर्सी पे बैठ के नहीं खा रहे कि पेट को जितनी जगह निकलनी है निकलता रहे, निकलता रहे, निकलता रहे, कोई रुकावट ही नहीं है। इसका माना ये नहीं है कि आप चमचे से खाना नहीं खा सकते, ये अल्लाह ना करे, कोई मना नहीं है। इसका माना ये नहीं है कि आप कुर्सी पे बैठ के नहीं खा सकते, नहीं, आप खा सकते। लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो अंदाज था वो ये था कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अत्तहियात की तरह बैठकर खाना खाते थे, एक अंदाज। दूसरा अंदाज अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह था कि जिस तरह इंडियन डब्ल्यूसी पे बैठ के फारिग होते हैं, नीचे वाले पखाने में की जगह पर बैठ के जो हाजत करते हैं, जिसमें हम अपनी दो टांगों के ऊपर यूं बैठे होते हैं, इस तरह बैठ के अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाना खाते थे। एक अराबी आया और आके कहने लगा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, माज़ जलसा, ये कौन सा तरीका है बैठने का खाना खाने का? आपने फरमाया इन्नल्लाह यजअलनी अब्दन शकूरा, कि अल्लाह ताला ने मुझे शुक्र करने वाला बंदा बनाया है। वलम यजअलनी जब्बारन शकिया, और मुझे अल्लाह ताला ने कोई जब्बार और शकी नहीं बनाया, सख्त दिल। मैं अल्लाह की नेमत खा रहा हूं तो उसके आगे आजी तो करूं। ये अल्लाह की नेमत है, अल्लाह का करम है जो अल्लाह ने मुझे खाने को रिज़्क़ दिया है। कितने लोग हैं जिनको खाने को नहीं मिलता, और अल्लाह के नबी को खाने को क्या मिलता था? सूखी खजूरें, एक एक महीने घर में चूल्हा नहीं जल रहा, गोश्त नहीं मिलता था खाने को। उस पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये अंदाज था और ये अल्लाह का शुक्र था। और तीसरा तरीका अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये हमें मिलता है कि जिस तरह आप एक टांग उठाकर बैठते हैं और एक टांग आपकी सीधी होती है, जैसे ये हमारे भाई बैठे हैं, अब इस अंदाज में आप झुक के खाना खा रहे हैं और तीन उंगलियों से खाना खा रहे हैं, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अंदाज ताम था। आप सल्लम इस तरह खाना खाते थे। जब हम इस तरह खाना खाएंगे तो अब आप देख सकते हैं कि हमें कितना खाएंगे, तीन उंगलियां हो, ये अंदाज हो,
ये आजी इंकिसारी हो, हर बात पे अल्लाह का शुक्र हो और ये जहन में ख्याल हो कि हमसे इस नेमत के बारे में सवाल किया जाएगा। दूसरा जो इसराफ है वो ये है कि जो खाना हम ज़ाया करते हैं, पहले तो खाना हम खाते ज़्यादा हैं फिर हम खाना ज़ाया करते हैं, हमारी प्लेटों में खाना पड़ा है, रोटियों के टुकड़े पड़े हैं, वो गोश्त जो आज 1800 रुपये मटन का गोश्त है वो उसकी बोटियाँ आधी आधी पूरी पूरी हम छोड़ देते हैं, भर के इसलिए लाते हैं कि ऐसा ना हो बाद में ना मिले, जबकि अल्लाह के नबी सल्लम की हदीस हम भूल जाते हैं कि आपने फरमाया तुम उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकते, ला युमिनु अहदुकुम, तुम में से वो कोई शख्स मोमिन नहीं हो सकता, हत्ता युहिब्बु लिअखीहि मा युहिब्बु लिनफ्सिहि, जब तक वो अपने भाई के लिए वो पसंद ना करे जो अपने लिए पसंद करता हो। अब आप मुझे बताएं अगर खाना सारा आप निकाल लाएंगे, क्योंकि आपको ये पता नहीं है कि बाद में मिलेगा नहीं मिलेगा, तो आपके भाई जो पीछे खड़ा था उसको क्या मिलेगा, आपने तो उसके हिस्से का भी निकाल लिया और अभी आपको पता नहीं है कि खाना आपको कितना खाना है और कितना पसंद आएगा, आपने कहा बस निकाल लो, एक प्लेट पूरी चावल बिरयानी की भरी, एक प्लेट पूरी खीर की भरी, एक प्लेट पूरी कोरमे की भरी, एक प्लेट पूरी रोटी की भरी, 6 बोतलें उठा के ले आए, जितनी पीनी होगी पी लेंगे और ना हमारा क्या जा रहा है, और वो आपका भाई जिस बेचारे को खाना नहीं मिला, जो माजर गैम से रिक्शा लेकर आया था 800 रुपए का कि मुझे भाई ने दावत में बुलाया, दोस्त ने, उसकी बच्ची की शादी है, वो पहुंचा हुआ चला खाना सिमट चुका, क्योंकि आपका जो मुसलमान भाई था वो अपनी जरूरत से 3 गुना लेके जा चुका और खाना जाया करेगा, आपको नहीं खाने देगा। ला युमिनु अहदुकुम हत्ता युहिब्बु लिअखीहि मा युहिब्बु लिनफ्सिहि, अब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा से कह रहे हैं, बकर उमर से, क्या मकाम है उनके, क्या कुर्बानियां हैं उनकी, क्या ईमान का लेवल है उनका, उसके बावजूद उनको याद दिला रहे हो, अबू बकर उमर याद रखना, तुमसे इस नेमत के बारे में सवाल किया जाएगा। तो जो नेमतें अल्लाह की हम जाया करते हैं उसके बारे में हमसे सवाल नहीं किया जाएगा, अगर अबू बकर उमर को सवाल किया जाएगा तो हम कौन हैं, हम कहां खड़े हैं। और तीसरा जो इसराफ का तरीका है वो ये है, जो इन कुफार ने हमारे ऊपर मुसल्लत कर दिया है, हमारी आदतें डाल दी हैं, और अब ये हमारे अशराफिया का तरीका है कि जनाब आप गए, आपने एक दफा कोई खाना निकाला तो आप एक प्लेट लेकर जाएंगे खाना निकालेंगे, उसके बाद अगला सालन या अगला जो खाना है चाहे वो मीठा हो या नमकीन अगली प्लेट में निकाला जाएगा, क्यों भाई, पेट तो वही है, एक ही मजलिस में तो मटन भी खा लेते हो, चिकन भी खा लेते हो, बीफ भी खा लेते हो, मीठा भी खा लेते हो, बोतल भी पी लेते हो, 5 चीजें एक प्लेट के अंदर डालने को तैयार हो लेकिन एक प्लेट से खाने को तैयार नहीं, क्यों। जब उस बेचारे को 50 लोगों की दावत में 80 खाने की प्लेटें और 80 मीठे की प्लेटें मंगानी पड़ेंगी तो इसराफ ये उसके पैसे जाया हो रहे, क्योंकि मोमिन आए हुए मुसलमान आए हुए। दूसरी बात, अच्छा जी चले आपने 2-2 प्लेटों में खाना खा लिया, अब आप मुझे ये बताइए कि उस प्लेटों को साफ करने के लिए जो पानी इस्तेमाल होगा, आज इस कराची में जिसके पास समंदर लगा हुआ है, पूरे मुल्क में बदतरीन हाल है उस शहर के लोगों का जिस शहर के आगे समंदर लगा हुआ है और उनके नलकों में पानी नहीं आता, इससे ज्यादा अल्लाह ताला की तरफ से हमारे लिए क्या वार्निंग हो सकती है कि हम कितने बेकदरे लोग हैं। आप जाएं पंजाब, जाता हूं मैं अक्सर, जाना होता है छोटे छोटे शहरों में भी जाना, कहीं पानी का रोला नहीं है और उनके पास कोई समंदर नहीं है, समंदर हमारे पास समंदर है, समंदर, और हमारे घरों में पानी नहीं है क्योंकि हम नाशुक्रे हैं। ला इन कफर तुम इन नावा बिला शदीद, अगर तुम नाशुक्री करोगे अल्लाह फरमाते मेरी पकड़ बड़ी सख्त है। अब आप मुझे बताइए पानी कितना चाहिए होगा उस 50 प्लेटों की जगह 160 प्लेटों को धोने के लिए, फिर साबुन चाहिए होगा, फिर लेबर चाहिए होगी, ये सब इसराफ का हिस्सा है, ये सब इसराफ का हिस्सा है, एक प्लेट काफी है।
अगर सुनना तो इस्लामी तरीके से खाना खाएं तो पहले उस प्लेट में आप सालन निकालें, चावल आपने निकाला, अच्छी तरह साफ किया, एक एक दाने को उठाया, क्योंकि आपको नहीं मालूम जो मैंने आपके सामने पिछले जुम्मे में हदीस रखी थी कि अल्लाह के नबी फरमा रहे हैं, इन्नकुम ला तदरून, तुम नहीं जानते, फिर आएगी तो आमीकुम बरका, तुम्हारे खाने के किस हिस्से में बरकत है। फिर आपने सालन निकाला, आपने सालन को भी अच्छी तरह साफ किया, उसकी हड्डियों को भी साफ किया, उसकी बोटियों को भी साफ किया, चुन चुन के निकाले अंदर से। ये अल्लाह की नेमतें हैं जिनके बारे में सवाल किया जाए। उसके बाद आपने उसी प्लेट में, जब प्लेट साफ हो गई तो अब तो उसमें आप सालन निकालें या खीर निकालें या कस्टर्ड निकालें, क्या मसला है? कोई मसला नहीं है उसमें। अब आप तीसरी चीज निकालें, उसको उसी चमचे से खाइए जिस चमचे से आपने बिरयानी खाई थी। बिरयानी के चमचे में अगर चावल लगा हुआ है साफ कर लीजिए, नहीं भी लगा हुआ तो क्या हुआ, पेट में भी तो उसी में डाल रहे हैं, उसी पेट में पांच चीजें डाल रहे हैं ना, तो इस प्लेट में ही वो चार पांच चीजें डाल के खा ले भाई। और जब ये नाशुक्री हम करेंगे तो अल्लाह की तरफ से पकड़ाएंगे, ये नाशुक्री अल्लाह की नियामतों की, ये सराफ है। अल्लाह ताला फरमा रहे वकुलू वशरबू, खाओ और पियो, कोई मसला नहीं, ये अल्लाह ने तुम्हारे लिए पैदा की है, ये अल्लाह ने नियामतें तुम्हारे लिए तैयार की हैं, ये अल्लाह ने हुनर, ये फन, ये जायका अल्लाह ने तुम्हारे लिए पैदा किए हैं, अल्लाह की नियामतें खाओ, कोई हर्ज नहीं है, और अल्लाह का शुक्र अदा करो। लेकिन वला तुसरिफू, देखो जाया मत करो, ना अपनी सेहत को जाया करो, ना अल्लाह की नियामतों को जाया करो, ना अल्लाह के बंदों के मालों और उनकी तवानाइयों को, उनके औकात को जाया करो। ये सब बड़ी कीमती हैं, ये सब बड़े कीमती हैं। और अगर आप अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को देखें तो हैरान रह जाएंगे, आपका फिटनेस लेवल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, नबी कब आपको ये मनसब दिया गया, 40 साल की उम्र में, 13 साल मक्के में गुजारे, उस वक्त तक कोई जंग नहीं हुई, कोई जंग नहीं हुई, यानी 53 साल के हो गए। 53 साल के बाद अल्लाह के नबी मदीना जाते हैं और 9 हिजरी तक ग़ज़वे तबूक, शदीद गर्मी, लंबा तवील सफर, आप सल्लम मुसलमानों की क़यादत कर रहे हैं 62 साल की उम्र में, 62 साल की उम्र में। दिखाएं जरा 62 साल का जवान यहां पे, जब 10 मील चल के दिखा दें, क्या वजह थी? खाने और पीने के वो उसूल, वकुलू वशरबू वला तुसरिफू, वकुलू वशरबू वला तुसरिफू। डॉक्टर्स कहते हैं कि एक इंसान को, अभी रिसर्च से आ रही है, एक इंसान को कम से कम दिन में 10,000 कदम उठाने चाहिए, यानी 8 मील या 5 किलोमीटर चलना चाहिए उसको, 5 मील या 8 किलोमीटर चलना चाहिए उसको। जब हम चलते हैं तो हमारे घुटने, हमारी हड्डियां, हमारे जोड़, हमारा हाजमा, हमारा सांस, हमारा दिमाग, सब चीजें बेहतर हो जाती हैं, हमारा डिप्रेशन, परेशानियां खत्म हो जाती हैं, कम होने लगती हैं। और रिसर्च बताती है कि जो लोग चलते हैं उनकी मौत के चांसेस 51% कम होते हैं उन लोगों के मुकाबले में जो नहीं चलते। तो जब हम लाइट होंगे, हल्के होंगे, हल्का खाएंगे तो उठा भी जाएगा, चला भी जाएगा, दौड़ा भी जाएगा, उठ एक्सरसाइज भी होगी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहबी अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, और देखें अबू हुरैरा 20 हिजरी में ईमान लेकर आए हैं, 20 हिजरी, सॉरी 7 हिजरी, यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र उस वक्त 60 साल है, 13 साल मक्का, 7 साल मदीना। अबू हुरैरा ईमान लेकर आ रहे हैं 7 हिजरी में या 5 हिजरी में, कुछ इस तरह, चलिए 55 के ऊपर कर लेते। और फरमाते हैं हदीस में, काना सरीउन फी मशयतिहि, आप सल्लम चलने में इंतहाई तेज थे, हमें आप सल्लम के साथ चलने में मुजाहिदा करना पड़ता था, मुशक्कत करनी पड़ती थी कि आपकी स्पीड में चलते रहे, और चलना बड़ा मुश्किल था आपकी स्पीड में। क्यों? खुराक मुनासिब, बगैर इसराफ के, भूख से कम, चुस्त तवाना, अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा करते हुए खाना, मकसद हयात को सामने रखना। तो लिहाजा हमें इन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए। इसराफ खाली इसका नाम नहीं है कि आपने कपड़े ज़्यादा बनवा लिए या आपने कोई सामान ज़्यादा खरीद लिया। इसराफ जब अल्लाह ताला ने इन चीज़ों के साथ जोड़ा ना, वकुलू वशरबू, खाने पीने, तो उसका ताल्लुक इससे भी है, यानी तदब्बुर कुरान का। तदब्बुर कुरान के लिए 3 उसूलों को याद रखें। पहला उसूल,
कि वो जिन जो उसके आगे और पीछे जो बात हो रही है ना उससे उसका कोई यकीनन कोई गहरा ताल्लुक है। दूसरा उसूल कि अगर ताकीद हो रही है यानी बार बार आ रही है वो चीज़ कुरान में तो उसके अंदर भी कोई अहम नुक्ता है, और अगर ग्रामर के एतबार से कवायद के एतबार से वो लफ्ज़ पहले होना चाहिए लेकिन वो लफ्ज़ बाद में आ रहा है। कहीं आप कुरान करीम की आयत तदब्बुर करेंगे तो आपको नजर आएगा कि आम अरबी जबान के एतबार से वो लफ्ज़ पहले आना चाहिए था, वो फेल पहले आना चाहिए था लेकिन वो बाद में आ रहा है, वो इसम पहले आना चाहिए था बाद में आ रहा है। तो इसका माना ये होता है कि अल्लाह ताला इसके जरिए इस आयत के अंदर जोर पैदा कर रहे हैं, ताकीद पैदा कर रहे हैं। तो ये गौर व फिक्र करना होता है कुरान में कि ये ऐसा क्यों, जो एक नॉर्मल सिस्टम है उससे हटके अल्लाह ने क्यों इस्तेमाल किया इसको। तो यहाँ अल्लाह ताला वकुलू वशरबू वला तुसरिफू इस्तेमाल कर रहे हैं, खाओ और पियो इसराफ ना करो, इसका मतलब इसराफ का ताल्लुक खाने और पीने से भी है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको कुरान और सुन्नत अमल की तौफीक अता फरमाए। आखिर दावा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء المرسلين أما بعد। आज के जुम्मे का जो खुलासा है वो ये कि जब हम खाएं और पिएं तो हम इसराफ ना करें, और ये इसराफ हमारे खाने की जो मकदार हम अपने जिस्म के अंदर लेके जा रहे हैं उसका भी इससे ताल्लुक है, जिस तरह हम खाने को ज़ाया कर रहे हैं उसका भी इससे ताल्लुक है, और जिस तरह उस खाने को खाते हुए जिन चीज़ों को हम इस्तेमाल कर रहे हैं, एक से ज़्यादा प्लेटें हो गए, एक से ज़्यादा चमचे हो गए, एक से ज़्यादा प्याले हो गए, उसका भी इसराफ से ताल्लुक। और जब हम ये तमाम चीज़ों ख्याल रखेंगे तो हम एक ऐसे इंसान एक मोमिन बन सकेंगे जो अल्लाह ताला को ज़्यादा महबूब होगा, क्योंकि अल्लाह के नबी ने फरमाया अल्मुमिनुल कवी खैरुन व अहब्बु इलल्लाह मिनल मुमिन दईफ, कवी मोमिन अल्लाह ताला को कमज़ोर मोमिन से ज़्यादा पसंद। तो हम में से कौन ऐसा होगा जो ये ना चाहता हो कि अल्लाह ताला उससे मोहब्बत करे, हम सबको कोशिश करनी चाहिए। नंबर एक। नंबर दो कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी हजरत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह अन्हु अपने भाई जब अल्लाह के नबी ने मदीना में वफ़ात कायम की तो उनके घर गए, उन सहाबी के घर गए, और उन सहाबी के घर गए तो पता चला जी वो कहीं गए हुए हैं, वो आपके घर में इंतजार करने लगे। उनके घर की हालत को देखा, उस वक्त पर्दे का हुक्म नहीं था, उनकी बेगम को देखा तो अजीब हाल था उनका, ये तुमने क्या हाल बनाया हुआ। तो उन्होंने फरमाया कि आपके भाई को दुनिया से कोई रग़बत नहीं है तो मैं किस लिए उसके लिए ये सब कुछ करूं। तो जब वो घर आए उनके सामने खाना पेश किया, उनका खाओ, उन्होंने कहा मेरा तो रोज़ा है मैं तो नहीं खाता। तो उन्होंने कहा सलमान फारसी ने कि अगर तुम खाना नहीं खाओगे तो मैं भी खाना नहीं खाऊंगा, और वो नफली रोज़ा था, और नफली रोज़ा जो है वो यानी शरई एतबार से भी ज़रूरतन तोड़ा जा सकता है, मेहमान आया है उसको खाना खिलाना है वो इसरार करे तो इस मौके पे शरई रोज़ा तोड़ा, नफली रोज़ा तोड़ा जा सकता है, रोज़ा तोड़ के खाना खाया। जब रात का वक्त हो गया तो ईशा के बाद वो क़याम के लिए खड़े हो गए, सलमान फारसी ने कहा क्या करूँ, उनका मैं क़याम करूँगा, आपने फरमाया सो जाओ। फिर थोड़ी देर गुजरी एक तहाई में फिर खड़े होगा क़याम के लिए, फिर कहा क्या कर रहे हो, क़याम करूँगा, आपने फरमाया सो जाओ। फिर जब आखिरी घड़ी आई, आखिरी तिहाई आई तो सहाबी खड़े हुए तो सलमान फारसी भी उनके साथ खड़े हुए और क़याम किया, और फिर उनसे कहा कि देखो मेरे भाई इन्ना लिनफ्सी का अलैका का हक्कन, तुम्हारे नफ्स का भी तुम्हारे ऊपर हक है, इन्ना लिरब्बी का अलैका का हक्कन, तुम्हारे रब का भी तुम्हारे ऊपर हक है, इन्ना अहलिका अलैका हक्कन, तुम्हारे घर वालों का भी तुम्हारे ऊपर हक है, इन्ना लिज़ैफी का अलैका हक्कन, तुम्हारे मेहमान का भी तुम्हारे ऊपर हक, फआती कुल्लज़ी हक़्क़न हक़्क़हू, तो हर हकदार को उसका हक अदा करो। और हकदार को हक अदा करना क्या है, सेहत का भी ख्याल रखो, अल्लाह के ताल्लुक का भी ख्याल रखो, अपने घर वालों से मोहब्बत और अच्छी माशरत तक करो, अपने मेहमान आए तो उनके भी मेहमान नवाजी करो, ये सब हकदारों का हक है। सुबह फजर की नमाज के बाद जब दोनों हजरात अल्लाह के नबी सल्लम के सामने हाजिर हुए और सहाबी ने पूरी रवादात सुनाई तो अल्लाह के नबी फरमाया सदक सलमान, सलमान ने सच कहा। तो हमारी ज़िंदगी ऐसी नहीं है कि हम दरवेशों और रहमानियत इख्तियार कर लें और सिर्फ क़याम करते रहें और सिर्फ रोज़े रखते रहें, उसके बारे में बेशुमार अहादीस हैं जो हम पढ़ते हैं सुनते हैं। हमें अपनी सेहत का भी ख्याल करना है, हमें अपनी खुराक का भी ख्याल करना है, हमें अपनी इबादत का भी ख्याल करना है, अपने घर वालों का ख्याल भी करना है, अपने मेहमानों रिश्तेदारों का भी ख्याल करना है। तो
तो इन चीज़ों को अपने जहन में रखें ताकि हम अलमोमिनुल कवी बन सकें। अल्लाह से दुआएं कि अल्लाह ताला हम सबको मोमिनुल कवी बना दे। अल्लाह ताला से दुआ करें कि अल्लाह ताला दुनिया में जहाँ जहाँ मुसलमान तकाली परेशानी का शिकार, अल्लाह ताला उनकी परेशानी को दूर फरमा दें। अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह हमारे मुल्क पाकिस्तान की हिफाजत फरमा दें। अल्लाह हमारे मुल्क में हर किस्म का इस्तेकाम अता फरमा दें। अल्लाह हमारे हुक्मरानों को आपने इस्लाम की दौलत दी, ईमान की गैरत भी अता फरमा दें। अल्लाह इनको अपने फैसले कुरान और सुन्नत के मुताबिक करने वाला बना दें। अल्लाह हमारे शहर कराची की हिफाजत फरमा दें। अल्लाह हमारे जान माल और इज्जत की हिफाजत फरमा दें। या अल्लाह कोई पुरसाने हाल नहीं है, लूट मार मची है, घर से निकलते हुए डर लगता है। अल्लाह हम सबको अपनी हिजुमान में रख लें। अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमा दें। ए अल्लाह हमें नेक औलाद बना दें, नेक औलाद अता फरमा दें। हमारे बच्चों को, हमारे घर वालों को हमारी आँखों की ठंडक बना दें। हमें अपने वालिदैन के लिए सदका जारिया बना दें। अल्लाह जो बीमार हैं, बीमारों को शिफाए कामिला आजल अता फरमा दें। अल्लाह ये भी दुआ है कि दरख्वास्त है, अब्दुल अज़ीम कैंसर के मर्ज़ में है, अभी इनको कीमो लग रही है। अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह ताला उनको सेहत कामिला आजल अता फरमा दें। अल्लाह जो लोग घरों में हैं, अस्पतालों में हैं, जिस्मानी, रूहानी, नफसानी जो भी बीमारियाँ, अल्लाह तमाम बीमारियों को दूर कर दें। तमाम हमारे भाइयों बहनों को शिफाए कामिला आजल अता फरमा दें। अल्लाह अपने दीन की दावत की कोशिशों में अल्लाह हमें अपना हिस्सा डालने की तौफीक अता फरमा दे। ये भाई आए हैं जामे मस्जिद मोहम्मदी गुरबा अल हदीस चांदनी चौक पापोश नगर से। ये बता रहे हैं कि यहाँ पे सीरत नबी कॉन्फ्रेंस है 18 फरवरी बरोज़ हफ्ते को, जिसके लिए कुछ अखराजात भी हैं। उस अखराजात के लिए यहाँ पर आए हैं कि उस सिलसिले में इनकी कोई मदद की जाए। तो जो आप इसमें हिस्सा डालना चाहें तो ये भाई यहाँ मौजूद होंगे इंशाल्लाह नमाज के बाद। तो अपना हिस्सा डालना चाहें तो ज़रूर डालें इंशाल्लाह। अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह ताला हमें दीन को सीखने की तौफीक अता फरमाए, कुरान और सुन्नत पर अमल की तौफीक अता फरमाए। मेरा इदारा अज़ान इंस्टीट्यूट, उसके तहत भी आलमगीर मस्जिद के बराबर इबादत उलूम अल इस्लामिया है, वहाँ पे अल मिफ्ताह के नाम से एक कोर्स का आगाज़ हो रहा है पीर के दिन से, जिसके औकात हैं 7 से 9। और उसमें मुख्तलिफ़ उलमा मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर बात करेंगे। उनमें फ़िक़्हुस सियाम भी है, फ़िक़्हुस ज़कात भी है, इसी तरह उसूल उस्तरा साकीदा भी है, इसी तरह सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी बात होगी। तो उस प्रोग्राम को आप जाकर भी अटेंड कर सकते हैं, ऑनलाइन भी अटेंड कर सकते हैं, ज़रूर अटेंड कीजिए। और इस तरह की जो मजालिस हैं उसको उसमें आइए ताकि अल्लाह ताला हमें इल्म भी दे और उस इल्म पर अमल की तौफीक भी अता फरमाए। अल्लाह से दुआ करेंगे अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा दे, अल्लाह हमारी खताओं को दरगुजर फरमा दे, अल्लाह जो कुछ हम सुनते हैं उस पर अमल करने वाला बना दे। इन्नल्लाहा यामुरु बिल्अदली वल एहसान व ईताई ज़िल क़ुरबा व यनहा अनिल फ़हशाई वल मुनकर बग़्ज़ यईज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। सुभान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून, सलामुन अलल मुरसलीन, वल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।